اس پکنون اس اس لاکن بوے چھ جس تھوڑا پات چھ سو چانون اس پانس سی پانس بروکن یس لائن سے بھی آز تائن اس سی گسان گوز اس کرو کوشش آئند گسن اس سی گئی سانے لکن بائن سی گسن بروکن گسن کے مقصد خون مقصد میرے بایو بزرگو دوستو تہو پی اچھی پلمبر میٹنگ بلو اس بلو ام موجود اس گھائد مل گی نمبر دکاندار کھانا گی حق تمہن کمپنی دن اس خطر پرافٹ ہر کھانا چیز چاہے ٹور ٹور کھان تہ ٹور اوتر جیکوار اس دبئی ٹور اس تھو سہ سون مقصد چیز نمبر ون بنو یہ گروپ اہم سینئر تھی اس کفایت صبح ووت کہ بناو ایسوسیشن بناو رول بناو کیٹلاگ سہ کیٹلاگ بناو پلمبرن مطلب ایسوسیشن جوائن گھن تمہ سی ملے پلمبرس فائدہ کہ اصل اسٹیپ کہ تک کیٹلاگس من یہ مطلب برابر یہ درج کر کہ پلمبرس ات ریٹس من کس کام دن اور تم نبر تکان پہ پلمبر کر اندر اس مطلب کام پلمبرس مطلب حق تو فرض بنان نمبر اخت نمبر زہ کت چیز السلام علیکم آپ سارے دوست مجھے جانتے ہوں گے کہ میں سب لوگوں کو نہیں جان پاتا ہوں کیونکہ آج ہم پہلی بار ملے ہیں اس ایسوسیشن کے ذریعے سے کیونکہ میں مجبور ہوں ہندی کرنے کے لیے کیونکہ میرا جو ویڈیو ہے یا میرا جو ایم ہے وہ پورا انڈیا کے لیے ہے تو اس لیے میں معافی چاہتا ہوں کہ میں کشمیری نہیں کر پاؤں گا ادھر کیونکہ مجھے بہت سارے ریکویسٹ آئے ہیں آپ لوگوں کے سامنے بھی کہ ہمیں دکھا لیجیے گا میٹنگ میں کیا ہوا تو اس چیز کو لے کے کہ ایک ذمہ دار ہونے کے ناطے میں یہ فرض سمجھتا ہوں کہ میں ان کی بھاشا میں ہی ان کو سمجھاؤں تو سب سے پہلے اگر ہم یہاں تک پہنچے ہیں تو یہ پہنچے ہیں ہم آپ لوگوں کی وجہ سے اگر کوئی ابھی ہمیں وہاں سے آفر کرتا ہے جو آج تک ہمیں 10 پیسے کا ویلیو نہیں سمجھتا تھا اگر آج ہمیں وہ ہمارے ساتھ پیچ اپ کرنے کے لیے آتا ہے تو وہ ہے آپ لوگوں کا طاقت کیونکہ میں اکیلے تھا میرے سے کچھ نہیں ہوتا میں چاہے جتنے بھی چلاتا جب تک میرے ساتھ میں سارے پبلک نہیں ہوتا پلمبر نہیں ہوتا تو شاید میں کچھ نہیں تھا کچھ ٹائم ایسا بھی آج کوئی ایسا دن آتا کہ میں یہ کام ہی چھوڑ کے نکل جاتا دوسرے سفر میں یہ سفر میں نے اس لیے دلچسپی میں نے اس سفر میں دی کیونکہ مجھے لگا کہ کچھ پلمبرس ایسے ہیں کہ جو چاہتے ہیں اپنا لائف بنانا اپنا فیوچر بچانا اس ایسوسیشن کا جو موٹو ہے وہ یہی ہے کہ آپ یہاں پہ بھی دیکھ سکتے ہو آور موٹو از ٹو چینج دی لائف آف پلمبرز ہمیں ہر کسی پلمبر کو زندگی ان کی چینج کرنی ہے کیونکہ میں نے دیکھا ہے آج تک سب سے پہلے میں کہوں اپنی جرنی میں پرکاش سوریا کا کمپنی ہم نے بنایا مالک کو ہم نے کبھی جانا ہی نہیں مینیجر کو ہم نے کبھی جانا ہی نہیں صرف نام پرکاش سوریا کے نام سے پرنس ہم چلاتے ہیں اور ہم پورا کمپنی جتنے بھی ہے نیچے سے اوپر تک دکاندار ریٹیلر سے پورا فیکٹری تک کمپنی کے مالک تک ہر کسی کا سپورٹ پلمبر کرتا ہے لیکن پلمبر کے لیے کبھی کسی نے سوچا کچھ اس کی بھی فیملی ہوتی ہے اور یہی پلمبر وہ جاب ہے جو سب سے زیادہ ڈینجرس جاب ہے اس پلمبر کو ہمارے یہاں کشمیر میں زیادہ سے زیادہ اگر کوئی بنا بھی پائے گا تو 7 منزل بلڈنگ بنائے گا اس سے زیادہ یہاں نہیں بنتا ہے باقی جگہوں پہ دیکھو
जहाँ पे 20-25-50 मंजिल की भी बिल्डिंग बनती है, उसमें भी कार्य काम करता है यही प्लम्बर। कोई डॉक्टर है, कोई जज है, कोई मिनिस्टर है, वो इस प्लम्बर के लिए मजबूर होता है। लेकिन हम प्लम्बरों को अपनी ये एहसास नहीं होता है कि हमारा प्रोफेशन क्या है। कुछ प्लम्बरों ने इस प्रोफेशन का नाम ही बदनाम करके रखा है। अगर जज के घर में एक प्लम्बर नहीं जाएगा तो जज जज ही रहेगा, वो सुबह मुंह नहीं धो पाएगा। मिनिस्टर मार्केट में बात करने के लायक नहीं होगा जब तक उसको प्लम्बर सप्लाई नहीं करेगा प्रॉपर पानी। मैं ये कहता हूं कि आप लोगों को प्लम्बर का लाइफ फर्स्ट ऑफ ऑल, तो एक गरीब से गरीब होगा उसके लिए भी प्लम्बर हर जगह, वो कोई सेक्टर नहीं है जहां पे प्लम्बर की जरूरत ना हो। इसलिए जो बड़े बड़े कंट्रीज है वहां पे प्लम्बर को ज्यादा वैल्यू दिया जाता है। तो हमारे यहां पे इंडिया में प्लम्बर को नीचे से नीचे नजर में देखते हैं, लेकिन आने वाला टाइम होगा। यही वजह होता है कि इंडिया के लोग अभी यूक्रेन में फंसे हैं। मान लिया मैंने, अब गवर्नमेंट कहती है कि स्टूडेंट हैं, कितने स्टूडेंट हैं अंदाजा लगा दो। क्योंकि अगर 20,000 है, 20,000 में मैं गारंटी करता हूं कम से कम 15,000 वहां की यहां की लेबर होगी वहां पे यूक्रेन में। मजबूर क्यों होते हैं यहां का लेबर आउट कंट्री में जाने के लिए? यहां पे उनको लेके जाते हैं प्लम्बर के नाम से, वहां पे लगाते हैं घोड़े पालने के लिए, ऐसे भी मैंने सुना है। अगर हम लोग नहीं जगेंगे तो हमें बहुत कुछ देखना पड़ेगा। अगर हम जग गए तो मैं वादा करता हूं इस एसोसिएशन की तरफ से आप लोगों को कि हमें या हमारे आने वाली पीढ़ी किसी को भी बाहर कंट्री में काम के लिए नहीं जाना पड़ेगा, वहां के लोग इंडिया में आएगा काम के लिए, यह मैं गारंटी करता हूं। लेकिन इसके लिए यूनाइट होना पड़ेगा रिटेलर से पूरा कंपनी तक। अगर कंपनी हमारे साथ सपोर्ट नहीं करेगा, बिल्कुल हम तो भूखे मरे ही है वहां से, फिर हम एक महीना भूखे रहेंगे, हम कोई और काम करेंगे एक महीने के लिए। एसोसिएशन का ऐलान हो जाएगा आने वाले टाइम पे, क्योंकि सारे प्लम्बर भाई, पूरा इंडिया के प्लम्बर रेस्ट करेंगे एक महीना, जिंदगी भर हमने कमाया एक महीना छुट्टी करेंगे। मैं देखता हूं इन कंपनियों की हालत कहां चलेगी, वादा करता हूं आप लोगों के सामने इन कंपनियों को भूखा रहना पड़ेगा। अगर इन लोगों ने सारा मुलाजिम नहीं निकाला एक महीने के अंदर, मेरा नाम बदल दे दो। और यही कंपनी हमारे लिए क्या करती है? वही दुकानदार जो कल एक दिन साइकिल पे आता है दुकान चलाने के लिए, दूसरे दिन उसका 4 मंजिल का बिल्डिंग होती है और गाड़ी होती है 50 लाख की, वो किसके खून से बनता है? प्लम्बर के खून से बनता है। अगर हमारे साथ ये दुकानदार ये कंपनी कॉपरेट करने के लिए नहीं आएगा, सबसे पहले मेरे प्लम्बरों को चाहिए लाइफ इंश्योरेंस, वो गवर्नमेंट की तरफ से मुझे नहीं चाहिए, क्योंकि गवर्नमेंट हर किसी को वैल्यू देता है। हम टेक्निकल हैंड है, हम किसी कंपनी को बनाते हैं और हमें बिगाड़ना भी आएगा, और हम ही वो प्लम्बर है जो कंपनी का नाम आसमान छुलाते हैं, लेकिन हम ही वो प्लम्बर होंगे जो उसको मिट्टी में दबा देंगे। इसके लिए हमें यूनाइट होना है पूरा इंडिया के प्लम्बर। मुझे इस एसोसिएशन में हिंदुस्तान के मुख्तलिफ स्टेटों में से मेरे साथ कांटेक्ट में है। आज आप लोग पहली बार मेरे सामने हो रहे हो, तो इसलिए आप लोगों को अभी मेरा अंदर का क्या भावना है, मैं क्या सोच रहा हूँ, कहाँ सोचूंगा, ये अभी आप लोगों को पहचानने में, एक इंसान को पहचानने में टाइम लगता है। और जब तक आप लोग एसोसिएशन को सपोर्ट नहीं करोगे, मैं नहीं कहूँगा कि मुझे सपोर्ट कर लो, जिंदगी भी कोई गारंटी नहीं है, मैं अभी हूँ कल होगा या नहीं होगा, लेकिन ये रहेगा, ये जो एसोसिएशन है ये रहेगा, कोई ना कोई होगा हमारे इंडिया में जो इस एसोसिएशन को आगे लेके जाएगा। प्लम्बर की कितना साल तक काम कर सकता है? ज्यादा से ज्यादा 10-20-25 साल हद होगा। ये एसोसिएशन बना रहे हम, ये 25-20 साल के लिए नहीं है, ये लॉन्ग लाइफ होगी, हजारों साल चलेगी। जब तक हिंदुस्तान के इतिहाद रहेगा तब तक हमारा एसोसिएशन रहेगा। लेकिन इन कंपनियों को यही सोचना है कि कोई ऐसी एसोसिएशन आया है जिसका चेयरमैन खलनायक है। मैं डरता नहीं हूं किसी के सामने, क्या कर सकते हैं मेरे, जब तक मुझे खुदा ने जिंदगी दी होगी तब तक मैं रहूंगा इस दुनिया में। लेकिन हम रहेंगे इज्जत से, जिएंगे इज्जत से, क्यों झुकेंगे हम 2 पैसे के लिए इस दुकानदार के सामने?
हमारे प्लम्बर एक कंपनी वाले को, दुकानदार को, रिटेलर को मशीन के लिए मांग कंपेल करते हैं, मशीन मांगता है, क्योंकि वो हक बनता है इस प्लम्बर का। अगर इस प्लम्बर ने किसी भी, मैं कंपनी का नाम नहीं लूंगा क्योंकि मैं मुफ्त में किसी कंपनी का प्रमोशन नहीं करूंगा, अगर हमारा प्लम्बर किसी एक कंपनी का पीपीआर सामान लगाता है, पीपीआर पाइप, पीपीआर एल्बो, पीपीआर बाकी दात सारे सामान, तो हर कंपनी का अपना अपना होता है पाइपिंग का टेम्परेचर। हर कंपनी एक ही टेम्परेचर पे नहीं बनाती है पाइप, आप लोगों को इतना पता नहीं होगा। हर कोई कंपनी जो सामान बेचता है दुकानदार, उसको पहले इस प्लम्बर को मशीन देनी होगी उसी कंपनी का, जिस कंपनी का सामान वो इसको प्रोवाइड करेगा, तब जाके वो प्लम्बर उसका सामान लगाएगा। क्योंकि अगर हम लगाएंगे किसी और कंपनी का पाइप, किसी और कंपनी का एल्बो, ये इसमें डेंजर रहता है, और फिर तीसरी पार्ट इसमें आएगा किसी और कंपनी का मशीन से हमने ये काम किया, क्यों करेंगे हम? जिस कंपनी ने ये इतना मेहनत किया है, इतना सामान बनाया है, तो मशीन क्यों नहीं देगा इस प्लम्बर को? हाँ, कुछ कंपनी ऐसे भी है जो मशीन देते हैं, जो जब गाड़ी आती है एक डीलर के पास, उसमें 25 मशीन होती है एक गाड़ी में, 5 लाख की होती है मशीन, एक गाड़ी का वैल्यू, और 25 मशीन होती है उसमें। पीपीआर की बात कर रहा हूं मैं, यहां पे हमारा क्या दुकानदार क्या बोलता है, 2 लाख का सामान निकालो फिर मैं आपको मशीन दे दूंगा। 2.5 लाख रुपए सामान निकालता है प्लम्बर दूसरी जुगाड़ करके, फिर भी उसको मशीन नहीं मिलता है, वो मशीन के लिए रोता रहता है। इसलिए एसोसिएशन का फैसला है, जो भी हमारे साथ काम करना चाहेगा उसको पहले खुद अपने पैरों पे रहना होगा, तब जाके हम उस दुकानदार के साथ, उस कंपनी के साथ, उस डीलर के साथ काम करेंगे जो हमारे लड़कों को प्रॉपर इक्विपमेंट्स प्रोवाइड करेगा। और जो भी आने वाले टाइम पे दुकानदार, इस एसोसिएशन को पता चलेगा कि किसी दुकानदार ने फ्री वाली मशीन, क्योंकि कोई भी मशीन मार्केट में बेचने के लिए नहीं आई है, यह सारा फ्री की है, जहां पे भी पता लगेगा हमें कि कोई दुकानदार ये प्लम्बर का हक छीन के अपने सेल्समैन को देता है, अपने यार दोस्तों को देता है, या घर वालों को देते हैं जो यूनिफॉर्म आते हैं कंपनियों की तरफ से, तो उस प्लम्बर, उस दुकानदार, उस डीलर के खिलाफ 1 साल स्ट्राइक रहेगी, उसके उस दुकानदार के दुकान पे 1 साल कोई प्लम्बर नहीं चढ़ेगा, उसको हम भूखे रखेंगे, उसको भिखारी बना के रखेंगे हम। ये एसोसिएशन का वादा है, लेकिन करना होगा आप लोगों को। बाकी आप लोगों को कहीं प्रॉब्लम होगी, पूरा हिंदुस्तान के प्लम्बर हमारे साथ हैं, आप लोगों के साथ हैं। हिंदुस्तान के किसी भी कोने में किसी प्लम्बर भाई को प्रॉब्लम होगा, कश्मीर से कन्याकुमारी तक के प्लम्बर साथ में है, हम एक हैं, हमारा दर्द एक है। पैसे मारते हैं ये सिर्फ कश्मीर में नहीं मारते हैं कस्टमर पैसा, ये पूरा हिंदुस्तान के प्लम्बरों की प्रॉब्लम है, और हम जो करने जा रहे हैं पूरा हिंदुस्तान के लिए करने जा रहे हैं। इसमें हमें ये नहीं देखना है कि मुसलमान, हिंदू, सिख, ईसाई, पंजाबी, कुछ भी नहीं है इसमें। जो भी एसोसिएशन में आएगा उसको सिर्फ प्लम्बर के नियत से आना है, प्लम्बर की शक्ल से आना है, हमें उसके बैकग्राउंड से कोई लेना देना नहीं होगा। हमें सिर्फ देखना है कि ये प्लम्बर है, प्लम्बर के ही वैल्यू में हमारे साथ वो जुड़ेगा, चाहे वो पीछे से हिंदू हो, उसका बैकग्राउंड हिंदू हो, उससे जो भी हो। जबकि मेरे साथ में अभी बहुत सारे लड़के हैं, मैं यहाँ पे आप लोगों को बताऊं, पंजाब का एक है जो चंडीगढ़ में रहता है, वो हमने प्रेसिडेंट बनाया है पंजाब के लिए। राजौरी का एक है, उसको भी मैंने राजौरी डिस्ट्रिक्ट दिया है। और दूसरा भाई है बॉबी पासवाल, वो यूपी कानपुर में, उसको मैंने पूरा यूपी सौंपा है। दूसरा भाई है मोहम्मद अली, जो महाराष्ट्र प्लम्बिंग एसोसिएशन का चीफ है वहाँ पे, उसको हमने वहाँ पे संभाला है, वो पूरा वहाँ महाराष्ट्र को संभालेगा। और यहाँ जम्मू सेक्टर के लिए हमने, जम्मू डिवीजन के लिए मैंने चुना है हुकुम सिंह, वो पूरा जम्मू को संभालेगा। आप लोगों को पूरा हिंदुस्तान में नहीं जाना है, उसके लिए मैं हूँ, हिंदुस्तान के प्लम्बरों को यूनाइट करने के लिए मैं काफ़ी हूँ, क्योंकि मेरी इतना पहचान है, मुझे पता है कहाँ पे कौन सा स्टंट खेल के मैं कहाँ पहुँचूँगा। आप लोगों को इसके लिए परेशान नहीं होना है, आप लोगों को सिर्फ सिंपली करना क्या है कि एक दूसरे के साथ जुड़ के रहना है, एसोसिएशन के
रूल्स को फॉलो करना है, क्योंकि एसोसिएशन जो आया है ये सिर्फ और सिर्फ आप लोगों की जिंदगी चेंज करने आई है। हमें इसमें कोई पर्सनल मकसद नहीं है, ना हमें फेमस होने का मकसद है, ना ही हमें पैसे कमाने का मकसद है। मैं खुद गवर्नमेंट नौकरी छोड़ के आया हूं, मैं क्योंकि मैं गवर्नमेंट नौकरी के साथ प्लम्बिंग कर रहा था चोरी छुपे। लास्ट में मैंने फैसला किया कि नहीं, ये भी सही नहीं है, एक दिन ऐसा आएगा मैं फंस जाऊंगा, कि मैं तब मैं इस यहां पे नहीं होता अभी जहां पे मैं अभी हूं। अगर मैं गवर्नमेंट मुलाजिम अभी होता तो मैं यहां पे नहीं होता। जब मैंने एक साइड छोड़ा, मैं आजाद पंछी की तरह आप लोगों के सामने हूं। मैं किसी भी कंपनी के खिलाफ बोल सकता हूं, किसी भी गवर्नमेंट के खिलाफ बोल सकता हूं, क्योंकि मुझे पीछे किसी के साथ एफिलिएशन है ही नहीं। मैं आजाद हूं और आप लोगों को भी आजाद ही रहना है। आप लोगों को बहुत सारे दुकानदार ऐसे आएंगे जो आप लोगों को कहेगा कि ये 100 रुपए ले लो और मेरा काम कर लो। मैं अपनी जिंदगी की एक कहानी आप लोगों को बताऊंगा आज। जब मैं कुछ भी नहीं था, नया स्टार्ट किया मैंने काम श्रीनगर में, एक दुकानदार को हमने कंपेल किया, मैंने अप्रोच किया दोस्ती के लिहाज से, तब वो माना हुआ था उस इलाके में जहां पे मैं काम कर रहा हूं। उसने वहां से रिकमेंड किया, मुझे क्या दिया कि आप अपना आइडेंटिटी कार्ड दे दो, आपको फिर उसके बाद हम काम दे सकते हैं। मैंने आइडेंटिटी कार्ड भी दिया, पैन कार्ड भी दिया, सारा दिया, उसके बाद भी उसने मुझे काम नहीं दिया। फिर जब टाइम आया, क्योंकि जिंदगी बदलता है, आज तक कंपनियों ने हमें लूटा, अब हम लूटने नहीं देंगे। फिर जब मेरा टाइम आया, फिर वो मुझे 25% देने के लिए तैयार हुआ। वो मुझे कह रहा था कि मैं 25% आपको दे दूंगा, आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा, आप मेरे साथ काम करो। लेकिन मैं ना झुकूंगा, ना झुका हूं कभी कमीशन के लिए। हां, जो हमारा हक है, हमें कंपनियों से कमीशन नहीं लेना है, यह हमारा हक है। जिस कंपनी के लिए हम काम करेंगे, हमारे इंश्योरेंस क्यों नहीं होगा, वो कंपनी को करना है। जो कंपनी हमारे हाथों से इतना पैसा कमाता है, जब हम लोग काम करते हैं कहीं पे, तभी कंपनी बनते हैं। उस कंपनी को चाहिए जिस तरह से वो अपने एम्प्लॉयज के लिए टीए, पीएफ, बाकी चीज इंश्योरेंस करते हैं, इन प्लम्बरों के लिए क्यों नहीं करेगा। मैं ये चीज भी जानता हूं कि एक ही कंपनी सारा बोझ नहीं ले पाएगा। जिस तरह महाराष्ट्र एसोसिएशन में हर कंपनी पार्टिसिपेट करता है, महाराष्ट्र एसोसिएशन ने 5 लाख रुपया एक्सीडेंटल इंश्योरेंस रखा है एसोसिएशन की तरफ से। और वो पैसा कहां से आता है, वो मंथली सारे कंपनी उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, कंट्रीब्यूट करते हैं पैसा, तब जाके वहां के लोग उन कंपनी को वैल्यू देते हैं। कंपनी चाहे बड़े से बड़े क्यों ना होगा, एक प्लम्बर जाएगा उसको जमीन के अंदर दबाएगा। फिर रही बात प्लम्बर की कमाने की, जब तक हमारे साथ में ऊपर वाला है, क्योंकि उसने वादा किया है जिसको भी दुनिया में लाएगा उस पहले उसके खाने पीने का इंतजाम किया होता है। जरूरी नहीं है हम प्लम्बर का ही काम करें, कोई और काम हम चूज करेंगे जब इन कंपनियों को हमारे साथ वारा नहीं आएगा। कोई ना कोई ऐसी कंपनी होगी जो हमारे साथ काम करने के लिए राजी होगा। और हमारे लोकल इश्यूज जो होते हैं, मैं जो नॉर्मली हर कोई ये इशू कहते हैं कि हमें जब गांव के लोग होते हैं, ये यही नहीं कि पूरा हिंदुस्तान की बात मैं करूं, तो जो गवर्नमेंट में जल शक्ति, जिसको मोदी जी ने नया नाम दिया है डिपार्टमेंट को, जिसको पहला नाम था PHE, पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग, तो पहले मुझे समझ नहीं आता है कि ये नाम गवर्नमेंट ने उसको किस चीज़ को लेकर रखा है। पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग उनको पता ही नहीं है, जो फील्ड में काम करते हैं उनको पता ही नहीं है कि काम क्या चीज़ होता है और पानी क्या चीज़ है। उनको सिर्फ ये पता है कि साइकिल ट्यूब लाना है, पाइप सॉकेट के बदले, यूनियन के बदले साइकिल ट्यूब देना है, पानी थोड़ा जुगाड़, जिसको हम कहें जुगाड़ में पानी बंद करना है, चलोगा। दूसरी बात, वो करता है गंडागर्दी जो हम करने नहीं देंगे किसी भी सूरत में, चाहे मुझे उसके लिए कुछ भी करना पड़ेगा, उनकी गंडागर्दी में ख़त्म करके ही रहूँगा। ये मेरा वादा है आप लोगों के सामने। वो मैं कैसे करूँगा, क्योंकि उनको जब आइडेंटिटी कार्ड बनता है, वो बनता है एसेंशियल सर्विस, जहाँ हम कर्फ्यू में नहीं निकल सकते हैं, जहाँ हम हड़ताल में नहीं निकल सकते हैं, वो लोग निकल सकते हैं। क्यों?
उनको एसेंशियल सर्विस है। एसेंशियल सर्विस मतलब क्या है कि 24/7 24 घंटा उनको अलर्ट रहना है ड्यूटी पे, उसको कहते हैं एसेंशियल सर्विस। अगर वो लोगों को ये 24 घंटा ड्यूटी है तो वो लोग काम कहां से, वो टाइम कहां से निकालता है कि जब वो काम करते हैं। ये गवर्नर साहब क्या करते हैं आजकल बैठ के, वो करप्शन नहीं है। इस करप्शन के खिलाफ हम आवाज उठाएंगे। मैं हेल्पिंग हैंड बनूंगा अपने अपने यहां पे अपने गवर्नमेंट का, मैं उसको प्रूव करके दे दूंगा कहां कहां किस किस सेक्टर में करप्शन होता है। जो मेरा प्लम्बर इसी पे डिपेंडेड है कि मुझे दिन को निकलना है, काम करना है, 500, 400, 1000, 10000 कमाना है, उसके बाद वो उस पैसों से फैमिली को चलाएगा, अपने बच्चों को खाना खिलाएगा, जो भी कर पाएगा अपनी जिंदगी की जरूरियात पूरा कर सकता है। जो गवर्नमेंट का मुलाजिम 1,70,000, 80,000, 60,000 तनख्वाह लेता है, कुछ लोग हैं जो डेली वेजर है उनको भी 10,000, 7,000 ऐसे तनख्वाह है। जब हम उनको इस इशू पे लाते हैं कि आप लोग क्यों करते हो हमारे प्राइवेट काम अगर आप गवर्नमेंट मुलाजिम हो, वो लोग कहते हैं हमारा तनख्वाह कम है। तो किसने उनको फांसी दी है तनख्वाह कम कम तनख्वाह पे काम करने के लिए? क्योंकि उनको जो रिश्ता किया गया है, मेरी भी मां बहन है, उन वो लोग जब रिश्ता करने के लिए जाते हैं जिंदगी में, एक जबरदस्त एक सेटअप आता है जिंदगी में एक इंसान के, वो होता है रिश्ता करना, शादी करना। जब वो लोग शादी के लिए जाते हैं किसी के घर में, तब नाम दिया जाता है ये गवर्नमेंट मुलाजिम है। तब नहीं सोच रहे वो ये लोग इसकी 6,000 तनख्वाह या 10,000 तनख्वाह है। अगर हमारा लड़का 1,00,000 रुपए भी कमाता होगा तब भी ये प्लम्बर है, इसको गवर्नमेंट मुलाजिम की नजर से नहीं देखा जाएगा। अगर वो शादी करता है गवर्नमेंट के नाम पे, तो फिर उसको चलाना नहीं आता है गवर्नमेंट के पैसे से, तो वो तो हमारा जिम्मेदारी नहीं है ना। वो दूसरे के सेक्टर में काम करके क्या निकलेगा उसको? उसको लिए हम बने हैं, आए हैं हम, और उनके खिलाफ मैं आवाज बनूंगा, आप लोगों का जबान मैं बनूंगा, उनकी चीफ इंजीनियर को कुर्सी से उतारना मेरा काम है। हमें यह आता है फिर उनका चीफ इंजीनियर अपने लड़कों को नहीं संभालेगा, मेरे लड़के कल जाके उसके उनके चीफ इंजीनियर को कुछ भी करेंगे, उसका जिम्मेदार वो खुद होगा। क्योंकि अगर उसको उसने आइडेंटिटी कार्ड दिया है उनको एसेंशियल सर्विस, वो लोग वो टाइम कहां से निकालते हैं 24/7 में से कि वो दूसरे के घर में जाके काम करते हैं, वो करप्शन करते हैं। अगर अब किसी घर वाले ने गांव में, सिटी में, कहीं पे भी किसी घर वाले ने अब जिगरा करके कलेजा बना के इस प्राइवेट प्लम्बर को लाया काम के लिए, फिर उस बेचारे को क्या फेस करना पड़ता है कि ये गवर्नमेंट मुलाजिम जाता है। अगर उस घर वाले के पास गवर्नमेंट रजिस्ट्रेशन होती है, जिसको ये पीएचए वाले जीआर कहते हैं, इनको खुद पता नहीं होगा कि जीआर का मतलब क्या है। जीआर का मतलब गवर्नमेंट रजिस्ट्रेशन होता है नलगे की, जिसको एग्रीमेंट कहते हैं। अगर ये एग्रीमेंट होता है उसके पास, वो करता भी है एग्रीमेंट, उसके बावजूद उसको डिमांड किया जाता है या तो हमारे घर में कोई अच्छा सा गिफ्ट भेजो शिप के नाम पे, किसी किसी को हमारा बेल भेजो, अगर किसी के घर में दो बेल होगा एक बेल भेजो मैं पानी दे दूंगा, ये करप्शन है। और कम से कम मेरी नज़र में ही 15,000 से 20,000 से कम कॉस्ट एक नल का कनेक्शन की नहीं होती है, ये आप लोग जानते होंगे। क्यों? ये करप्शन है ना। अगर ये घर वाला बेचारा जीआर करता है, टैक्स देने के लिए रेडी होता है, उसके बाद क्यों ये मुलाजिम उसको इतना सफर कराता है और मेरे लड़कों को क्यों प्रेशराइज करता है आप लोगों को हमारे इलाके में आके काम करने का हक नहीं है? क्योंकि जबकि मेरा लड़का टोटली प्राइवेट है, इसको गवर्नमेंट के साथ कोई लिंक ही नहीं है, ना हम चाहते हैं गवर्नमेंट के साथ रहना, हमें जरूरत ही नहीं है गवर्नमेंट जॉब, हम कभी डिमांड भी नहीं करेंगे गवर्नमेंट जॉब के लिए, हम निकले हैं प्राइवेट, इंशाल्लाह हम प्राइवेट को बना के रखेंगे। और प्राइवेट जहां गवर्नर साहब मनोज सिन्हा साहब हर टाइम कहते हैं कि प्राइवेट सेक्रेटरी में हमने इतना वैकेंसी दी है, यही वैकेंसी दी है। जो लोग ऑलरेडी प्राइवेट में काम करते हैं उनके पीछे आप ही के मुलाजिम, पीएचई के मुलाजिम उनको गुंडागर्दी करते हैं गांव में जाके, यही है प्राइवेट सेक्टर की इज्जत। यही नतीजा निकलता है कि कोई फिर हर कोई लड़का गवर्नमेंट जॉब ढूंढता है,
क्योंकि उनको पता है कि गवर्नमेंट नौकरी जो भी करेगा वो गुंडा होता है, गुंडागर्दी करता है फिर वो आगे जाके, क्योंकि उसको पूछने वाला नहीं है कोई। आज तक इनको कोई आवाज उठाने वाला नहीं था इनके खिलाफ, अब आए हैं लोग, प्लम्बर जगे हैं, प्लम्बर यूनिट हुए हैं, एक साथ आए हैं पूरा हिंदुस्तान के प्लम्बर। अगर कश्मीर के कंगन के इलाके में एक घर के अंदर कोई गवर्नमेंट मुलाजिम पंगा करेगा, गुंडागर्दी करेगा, उसके खिलाफ हिंदुस्तान के कोने कोने से आवाज उठेगा। वो है हमारे मकसद, इसलिए हमने ऑल इंडिया के लिए आवाज दी है। उस मुलाजिम को टर्मिनेट कराना मेरा काम है, क्योंकि जब वो मेरे प्राइवेट प्लम्बर भाई का नहीं सोचेगा तो मैं उसका फैमिली का नहीं सोचूंगा। इसलिए इनको चाहिए अपने औकात में रहना। जो भी गवर्नमेंट मुलाजिम होगा, चाहे वो असिस्टेंट लाइनमैन होगा ALM जिसको कहते हैं, चाहे वो सुपरवाइजर होगा, चाहे वो JE होगा, चाहे वो AEE होगा, चाहे वो एग्जन होगा, जितने भी डिस्ट्रिक्ट के लिए, मैं हर किसी को यहां से इस प्लेटफॉर्म के जरिए से एक वारन करता हूं आज कि अपने लड़कों को अपने हद में रखे, अदरवाइज हमारे लड़के बहुत हैं। पूरा हिंदुस्तान के अंदर मैं सारे प्लम्बरों को एक कॉल करूंगा, रस्तों पे आएंगे और जो भी फिर उसके बाद हालत होंगे उसके जिम्मेदार PHE डिपार्टमेंट होगा, क्योंकि जब हमारे सर के ऊपर से पानी हो गए हम बर्दाश्त नहीं करेंगे आप। क्योंकि अगर अब हम PHE वाले को लड़ाई करने जाएंगे तो हमारे खिलाफ FIR, मेरे लड़कों के खिलाफ FIR, क्योंकि इन लोगों ने गवर्नमेंट मुलाजिम को पीटा। ये नहीं देखते हैं कि गवर्नमेंट मुलाजिम ने कितना बड़ा क्राइम किया है। पहले चाहिए गवर्नमेंट को क्राइम रेट कम करना। ये जो करप्शन रेट है ये सिर्फ ऑफिस तक महदूद नहीं है, इससे ज्यादा ग्राउंड लेवल पे होता है, गांव में होता है। रिचार्ज के नाम पे पैसे मांगे जाते हैं PHE वाले, चाय के नाम पे अगर नहीं देंगे तो पानी कट किया जाता है, बिजली वाले भी ऐसे ही करते हैं। और राजमा दाल, चावल, घास, साग और बाकी सब्जियों के बीज नहीं देंगे रिश्वत के नाम पे तो पानी काटे जाते हैं। मैं रह चुका हूं इस डिपार्टमेंट, मैं खुद PHE में काम करता था, यही वजह है कि मैंने छोड़ा, क्योंकि मुझे मेरे जमीर ने यह इजाजत नहीं दिया कि मैं कोई प्रॉपर्टी बनाऊ हराम के पैसों से। मेरी दो बेटी है, मेरे अंदर उतना शक्ति है कि मैं उनका जिंदगी संभाल सकता हूं। मैंने यह भी देखा है कि जितने भी ये प्लम्बर, ये PHE के प्लम्बर्स हैं, उनको काम भी नहीं आता है। ITI के नाम पे मार्केट में आए हैं, ITI के नाम पे उन लोगों ने गवर्नमेंट की नौकरी हासिल की। गवर्नमेंट को चाहिए मेरे लड़कों और उन लड़कों को मुकाबला कराओ। जो मेरी एसोसिएशन है, मैं गवर्नर साहब को कहता हूँ यहाँ पे जाके, ये मैसेज देता हूँ मैं गवर्नर साहब को कि ये जो मेरी एसोसिएशन है, इस एसोसिएशन के एक छोटा सा छोटा प्लम्बर उठाओ और ITI 10 साल वाला ITI आप अपना लाओ गवर्नमेंट का, कंपैरिजन करो मार्केट में किसकी नॉलेज सही होगी। उसके बावजूद हम कुछ नहीं ढूंढते हैं। अगर गवर्नर साहब इनके खिलाफ आवाज नहीं उठाएगा, इनके खिलाफ कोई ऑर्डर नहीं निकालेगा, कल हम नौकरी मांगेंगे गवर्नर साहब से। मैं देखता हूं गवर्नर साहब को परेशान कराना हमारा काम है, वरना हम नौकरी नहीं मांगते हैं। जो जिसको भी नौकरी मिली है, चाहे वो कंट्रेचुअल है चाहे वो डेली वेज है, उनको नौकरी ताकि महदूद रखें, उनको प्राइवेट फील्ड में काम करना ना दी जाए। इसके लिए हम आज ही इंशाल्लाह यहां से यह प्रोग्राम खत्म होके यहां से ही हम एक जुलूस, पुरमन जुलूस के सूरत में हम निकलेंगे यहां से, देखते हैं कहां तक हमें जाने देगा और हम अपनी आवाज उठाएंगे। क्योंकि जब तक हम अपनी आवाज नहीं उठाएंगे, जो भाई हमारे साथ अभी नहीं जुड़े हैं वो भी हमारे भाई हैं, जो जुड़े हैं वो भी हमारे भाई हैं। जब उनके सर से हम उनका जुल्म हटाएंगे, उनको खुद एक दिन एहसास होगा कि नहीं, अगर ये काम किसी ने किया है तो वो कोई और था। नाम जिंदा रहेगा हमारा, एक बार में ये परेशानी हम खत्म करेंगे। इसके लिए मुझे जो भी करना पड़ेगा मैं करने के लिए तैयार हूं, जितना भी मुझे रिस्क लेना पड़ेगा मैं रिस्क लेने के लिए तैयार हूं, क्योंकि जिंदगी देने वाला और लेने वाला कोई और है, वो गवर्नमेंट नहीं है। मैंने गवर्नमेंट नौकरी छोड़ा कि मैं खाना नहीं खाता हूं, इनसे अच्छा चलता हूं, इनसे अच्छा घर है मेरा।
मैं गवर्नमेंट नौकरी छोड़ के सारा काम करता हूं। और सबसे बड़ी बात कि अपने साथ में 10 से 15 से 20 लड़कों को मैं नौकरी देता हूं प्राइवेट में। एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय दिखाए मुझे एक लड़कों को अपने साथ नौकरी करके, अपने तनख्वाह को शेयर करके। ये प्लम्बर, प्राइवेट प्लम्बर एक ऐसा होता है, अगर हम दिन का कभी 500 रुपये कमाते हैं, जो साथ में होता है उसको 300 रुपये देते हैं, 200 ही पकड़ता है ये प्लम्बर जो बड़ा वाला होता है। ये हमारा कलेजा है प्राइवेट का। गवर्नमेंट मुलाजिम हर कोई करप्शन करता है, गवर्नमेंट की पीएचई मुलाजिम हर कोई करप्शन करता है। कोई एक दिखा मुझे जिसने करप्शन ना किया होगा। सबसे पहली जो हमारी आवाज होगी वो इन्हीं के खिलाफ होगी। जब तक ये लोग शांत नहीं होंगे हम भी पीछे नहीं हटेंगे। या लोग, या तो ये लोग नौकरी करेंगे तो नौकरी की अंडर रूल्स काम करेंगे, या नौकरी छोड़ के हमारे साथ आ जाओ, हम काम दिखाएंगे, हम सिखाएंगे कि चार मंजिल से गिर के नीचे मरना क्या जिंदगी होती है, वो दिखाएंगे हम इनको। हम दिखाएंगे कि 8 इंची ब्लेड ग्राइंडर मशीन हाथ में रख के 3 साल तक इंसान जरी का काम कर सकते हैं गर्दे में, उसके बाद जिंदगी खत्म। वो यानी कि अगर हम 10 साल काम करते हैं, हमें इसी 10 साल में पूरा जिंदगी का सोचना है, पूरा जिंदगी के लिए कमाना है, क्योंकि उनको इंश्योरेंस भी मिलता है गवर्नमेंट की तरफ से, उसके बाद पेंशन भी गवर्नमेंट की तरफ से, महीने का तनख्वाह भी गवर्नमेंट की तरफ से, बच्चों के लिए मेडिकल भी गवर्नमेंट की तरफ से। हमारे लिए क्या है गवर्नमेंट की तरफ से? अगर हमारे लिए कुछ भी नहीं है तो गवर्नमेंट को चाहिए कम से कम प्राइवेट वालों को सेल्फ रेस्पेक्ट दे। हम कुछ नहीं चाहते हैं, सिर्फ हमारा सेल्फ रेस्पेक्ट, जो हमें अधिकार है, जो हमें हक है, वो हमें दे। सबसे पहली कोशिश हमारी ये है। और बाकी जो एसोसिएशन की बाकी काम है, एसोसिएशन के जरिए से आप लोगों को आइडेंटिटी कार्ड प्रोवाइड किया जाएगा, एसोसिएशन के जरिए से कैटलॉग दिया जाएगा, उसके लिए कुछ हद तक आप लोगों को भी सपोर्ट करना है। और एसोसिएशन के जरिए से कोशिश करूंगा मैं, सबसे पहले जो 1 मई होगा उससे पहले हम एक प्रोग्राम बनाएंगे जिसमें हम देखेंगे, अगर हमें ज़रूरत पड़ी आप लोगों के सपोर्ट की तो आप लोगों को करना होगा। एक एसोसिएशन का यूनिफॉर्म हम बनाएंगे, हम तारीख यहाँ पे बना देंगे हिंदुस्तान के अंदर कि प्लम्बर भी है एक ऐसा जॉब जो अपनी ज़िंदगी बदल सकता है। एक यूनिफॉर्म हम बनाएंगे एसोसिएशन का, और 1 मई हम घंटा घर के वहाँ पे अपना दिन सेलिब्रेट करेंगे, खुशी मनाएंगे हम भी अपने दिन का, क्योंकि वो दिन है इंटरनेशनल लेबर डे। और गवर्नर साहब से मैं इस वीडियो के जरिए से गुजारिश करता हूँ कि अगर ची इंटरनेशनल लेबर डे है, क्या हमारे जम्मू कश्मीर में लेबर नहीं है? आज तक इंटरनेशनल डे जो हम, जब मैंने देखा हिंदुस्तान के कितने स्टेटों में वो आज तक हुई है, कितने स्टेटों का नाम है, उसमें हमारा जम्मू कश्मीर का नाम ही नहीं है। क्या इतना हमारे जम्मू कश्मीर के लेबर इतने पीछे हैं कि उनके लिए ये अधिकार नहीं है कि उनको पता चले कि नहीं, जम्मू कश्मीर भी एक स्टेट है हिंदुस्तान के अंदर और वहाँ पे लेबर डे मनाया जाता है? ये चीज़ जो आज तक नहीं हुआ है, हम ये भी करके देंगे। और बाकी आप लोगों को जो भी इंफॉर्मेशन दिया जाएगा आगे, वो एसोसिएशन की तरफ से होगा, जिस भी जो भी काम होगा वो एसोसिएशन की तरफ से होगा। इंशाल्लाह आप लोगों को हौसला रखना है, भरोसा रखना है, पहले खुदा पे, उसके बाद इस एसोसिएशन पे। आज मैं हूँ इसका जिसने इतना स्ट्रगल किया, कल कोई और होगा, लेकिन हमें मकसद है सिर्फ एसोसिएशन चलाना, क्योंकि ज़िंदगी पे कोई गारंटी नहीं है। एसोसिएशन चलाने से हमें पता चलेगा आगे ज़िंदगी में हम क्या है और हमारा वैल्यू क्या है, आज तक हम क्या थे। ये सिर्फ कश्मीर में ही नहीं, पूरा हिंदुस्तान में ही है। गुजरात से मेरे बंदे हैं जो मेरे साथ में कांटेक्ट में हैं, कलकत्ता से भी मेरे साथ में लोग हैं, नागपुर से मेरे साथ में लोग हैं, जरूरत पड़ेगी तो मैं उनको भी लाऊंगा अपने मीटिंग में। लाखों प्लम्बर्स हमारे एसोसिएशन में हैं, लेकिन यहां पे फिलहाल हमने स्टार्ट किया है ये मिशन कश्मीर से। सबसे पहले हमें कश्मीर की जो पीएचई की गुंडागर्दी है वो ख़त्म करना है, वो मैं ख़त्म करके रहूँगा इंशाल्लाह विद इन 1 वीक, एक हफ्ते के अंदर अंदर
न जाने कितने लड़के टर्मिनेट होंगे और न जाने कितने प्लम्बरों का घर बन जाएगा। उनको बीबी तलाक लेगी गवर्नमेंट के नाम पे, जो तनख्वाह लेते हैं उनको बीबी तलाक लोगी, क्यों लेगी तलाक जब वो लोग कुछ 7-6 हज़ार रुपये तनख्वाह नहीं एफर्ट नहीं कर पाएगा फैमिली का खर्चा, तो उसके लिए जिम्मेदार हम नहीं है। वो उनकी हेडिक है कि वो लोग चाहते हैं कि उनको गवर्नमेंट से मतलब है, वो लोग इज्जत के प्यारे हैं, हम लोगों को इज्जत भी चाहिए, हम लोगों को अपनी जिंदगी भी चाहिए और हम लोगों को अपना फ्यूचर भी बचाना है। बाकी आप लोग, मैं फिर से एक बार कहूं, जितने भी हमारे साथ हैं अभी, हमें इसको आगे बढ़ाना है और भी लड़के मिलाना है ताकि आने वाले टाइम पे कुछ अच्छा हो जाए हमारे लिए। ये हमारा पहला प्रोसेस था आज तक, इंशाल्लाह आने वाले टाइम पे अच्छा होगा, इससे अच्छा होगा। कोई भी लड़का जो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है, कोई भी लड़का वहाँ पे गलत एक्टिविटीज़ करेगा उसको रिमूव करूँगा मैं, करूँ जो जितने भी एडमिन में उसमें उसमें बनाने वाला हूँ, कोई भी एडमिन किसी भी एक लड़कों को रिमूव किया जाएगा, कोई टेंशन लेने की उसके लिए ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये उस एडमिन को हक होगा। एडमिन एक बेकार बैठा हुआ बंदा नहीं होता है, जो एडमिन होता है उसको पता होता है कि मुझे कैसे क्या चलना है, कहाँ से क्या करना है, तब जाके वो कुछ किसी कंपनी का भी किसी चीज़ का भी एडमिन बनता है। पुलवामा के लिए शाहिद साहब, मैं शाहिद साहब को कहूँगा कि हमारे यहाँ पे ताकि सारे लड़कों देख पाएं, आगे जाके नाम से ज़्यादा चेहरे से पहचान होगी इसकी। ये पुलवामा के लिए डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है पुलवामा इस एसोसिएशन के ज़रिए से, और श्रीनगर के लिए गुलजार साहब, लाल चौक के इस पार जितने भी इलाका है डाउन टाउन इलाके में, उसके लिए हम गुलजार साहब को एसोसिएशन का हेड बनाते हैं इस साइड, और लाल चौक के उस पार जो है उसके लिए वो अभी इधर है नहीं, फिरदौस अहमद साहब, उसके लिए हम फिरदौस अहमद साहब को वो जिम्मेदारी सौंपते हैं, और जो हर वैन के साइड से है उसकी जिम्मेदारी मैं मुश्ताक साहब को देता हूँ। मुश्ताक साहब कहाँ हैं? मुश्ताक साहब हमारे साथ में एक लड़का है, उसकी जिम्मेदारी मैं उसको देता हूँ। और शुपियान डिस्ट्रिक्ट के लिए हमारा साथ में एक भाई है, और शुपियान डिस्ट्रिक्ट के लिए मैं इसको जिम्मेदारी देता हूँ, शुपियान के लिए पूरा डिस्ट्रिक्ट को शुपियान में ये संभालेगा। और कुपवाड़ा के लिए भी हमारे पास लड़के हैं, क्योंकि वो आज नहीं आ पाया, और पटन से बारामूला तक रमीज़ मलिक, फिलहाल ये पटन से बारामूला तक रहेगा, पूरा इसकी जिम्मेदारी रहेगी उस साइड का, लड़कों को ज्वाइंट करना, और इसके पास कोई भी आगे वाले टाइम पे प्रॉब्लम होगा वो इसके ज़रिए से हमारे तक पहुँचेगी, और हम उसके बाकी जो भी कर प्रोसेस करना होगा, ये आज की हम बॉडी बना रहे हैं। और काजीगुंड के लिए मुदस्सिर साहब, बांडीपुरा से हमारा नज़ीर अहमद साहब, कांगन गांदरबल जो भी वहां के काम होगी वो संभालेगा जान साहब, जान मोहम्मद डार साहब, जान मोहम्मद डार साहब, और बाकी जितने भी लड़के हैं, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बोला कि हिंदुस्तान के कोने कोने से हमारे साथ में लड़के हैं, हर किसी को नाम यहाँ पे मैं अनाउंस नहीं करूँगा, कि उनका नाम उन्हीं के स्टेट में किया जाएगा, जब ज़रूरत हमें पड़ेंगे तो वो काम है मेरा, उनको कैसे मिलाऊँगा, मुझे जाना पड़ेगा उनके स्टेटों के अंदर, उसके लिए आप लोगों को पैसा नहीं देना है, वो मैं खुद अपने खर्चे से करूँगा, और इनको जिम्मेदारी दी जाएगी इस एसोसिएशन के ज़रिए से। इनको है लड़कों को हेल्प करना, चाहे कॉल के ज़रिए से, चाहे उनको बातों के ज़रिए से लड़कों को हौसला बढ़ाना, और नया लड़का आएगा तो ग्रुप में ऐड करना, मैं इन सारे भाइयों को ग्रुप का एडमिन बना दूंगा, जो मेरा दयालमदार ग्रुप ऑफ प्लम्बर्स है उसका एडमिन बना दूंगा इनमें सारे भाइयों को, क्योंकि आज तक मेरे अकेले के सर पे बोझ था, अब मैं आहिस्ता आहिस्ता इसको हल्का करता हूँ। और बड़गाम के लिए हमारा इरशाद अहमद डार साहब,
बड़गाम के लिए इरशाद अहमद डार साहब, ये वो चेहरे हैं जो आने वाले टाइम पे इस एसोसिएशन को आगे लेके जाएगा, मैं रहूं या ना रहूं। अब आप सोचते होंगे कि इसने अपने लिए क्या रखा है। मैं सिर्फ और सिर्फ सर्वेंट ऑफ प्लम्बर्स हूं पूरा इंडिया के लिए, मेरे लिए कोई ओहदे की जरूरत नहीं है। मैं सिर्फ एक एम्बेसडर की तरह काम करूंगा, एक दूसरे को मिलाऊंगा, वो मेरा काम है। जितने भी टाइम मुझे उसमें लगेगा वो मैं लूंगा। लेकिन मैं इन सारे भाइयों से गुजारिश करूंगा, ग्रुप में ऐड होने से पहले लड़के को अच्छे से वेरिफिकेशन करें, उसको समझाएं कि ग्रुप सिर्फ और सिर्फ प्लम्बिंग के रिलेटेड बना है, इसमें कोई भी पर्सनल थॉट्स शेयर नहीं किया जाएगा। चाहे किसी लड़के को काम आता है पूरा या नहीं आता है, वो वहाँ पे प्लम्बिंग के काम शेयर कर सकता है। किसी प्लम्बर को कोई चीज़ की प्रॉब्लम होती है तो उसके लिए भी वो कॉल कर सकता है ग्रुप में, ग्रुप से उसको सारे एक्सपर्ट्स जितने भी हैं उसको जवाब दिया जाएगा। ग्रुप में दुबई से भी लोग हैं, ग्रुप में इंडिया के कोने कोने से लोग हैं। ये सिर्फ हमारी छोटी मीटिंग थी, आज पहली मीटिंग थी, तो इसलिए मैं आप लोगों से माजरत खा हूँ कि हम उतना नहीं कर पाए जो हमें करना चाहिए था, क्योंकि पहली मीटिंग है मेरी तरफ से आप लोगों को।